हेलो गाइस, कैसे हो गाइस। जो ये है कि बोट का स्पीकर है, देखो इसका मॉडल नंबर है एस्टोन 1500। तो गाइस आज इसको रिपेयर करते हैं। इसमें प्रॉब्लम है कि इसका जो है चार्जिंग जैक जो था गाइस, जो तोड़ दिया अंदर ही। ठीक है, तो अभी हम इसको देखते हैं, इसको ओपन करते हैं। तो गाइस सबसे पहले जो आपको यहाँ से खुलेगा ये आपको खोलना पड़ेगा। इसमें बहुत जोर लगाना पड़ेगा, जब जाके खुलेगा। इसे आसानी से खुलेगा नहीं बिल्कुल भी। तो गाइस देखो, ऐसे इसमें बहुत जोर लगा के तब खुलेगा ये। देखो खुल चुका है। तो गाइस देखो इधर से निकल गया है। मैं इधर से भी इसको निकालता हूँ। तो गाइस देखो ये निकल चुका है इधर से। अब मैं यहाँ से इसको खोलता हूँ। तो गाइस इसमें जोर बहुत लगाना पड़ेगा, तब जाके निकलेगा, ऐसे निकलेगा। तो गाइस देखो ये इधर से पूरा ओपन हो चुका है। इसके लॉक भी टूट चुके हैं। ठीक है गाइस, क्योंकि लॉक इसके बहुत हार्ड होते हैं। एक लॉक इसका टूट चुका है। तो आपको देखो ऐसे आराम से इसको खोल लेना है। देखो गाइस, गाइस ये ओपन हो चुका है। अब इसको भी ऐसे ही पेंचकस की मदद से, इसमें भी लॉक है, तो गाइस ये लॉक निकालने पड़ेंगे। तो गाइस देखो ये एक साइड से इधर से निकल चुका है। तो गाइस देखो लॉक निकल चुका है। गाइस देखो ये खुल चुका है। ये अलग रख देना आपको। इसको खोलने के लिए गाइस बहुत जोर लगाना पड़ता है, तब जाके खुलता है। उसमें कलर वाला जो रिंग बना हुआ है गाइस, ये निकालना पड़ेगा रिंग। देखो गाइस इसमें आप आराम, इसमें पेंचकस यहाँ से यहाँ फंसाओगे, इसमें पेंचकस इधर। अब इसको निकालोगे तो ऐसे आराम से निकल जाएगा। ठीक है, ये निकल चुका है। अब आपको जो है इसका ये जो है ये वाला उतार लेना है। इसको आराम से चिपका हुआ होता है गाइस। आपको उसको प्यार के साथ में उतार लेना है। देखो भाई ये उतर गया। आपको प्यार से इसको उतार लेना है। देखो गाइस ये आराम से उतर गया। आपको उसमें बहुत ज़्यादा जोर नहीं लगाना, नहीं तो फट जाएगा। अभी इसमें पेंच लगे हुए हैं गाइस, 4 पेंच। इसको इनको खोल लेते हैं। तो गाइस ये मैंने पेंच खोल दिया। तो अब जो है इसका गाइस ये ऊपर से कवर निकल जाएगा ऐसे आराम से। ठीक है, ये देखो निकल चुका है कवर। तो गाइस अब आपको इधर से भी ये भी इसी तरह खोल लेना है आपको। इसमें साइड में पेंचकस फंसाएंगे, इसको आराम से निकाल लेंगे। देखो गाइस प्यार से फट भी जाता है कई बार निकालने में, तो आपके प्यार के साथ में निकाल लेना है। आपको ये इसकी गाइस पेंच खोल लेना है। तो गाइस मैं पेंच खोल चुका हूँ, और आपको आराम से ये भी बाहर निकाल लेना है। ठीक है गाइस, तो देखो अब ये इसका कवर है गाइस, ये ऐसे इसका आराम से कवर निकल जाएगा साइड में। और अब इसमें पेंच लगे हुए अंदर ना। अब हम इसके अंदर के पेंच खोल लेते हैं। तो 6 पेंच लगे हुए होते हैं।
तो हम इसको ओपन करते हैं। इसकी जो है ये आपको रबड़ उतार लेनी है पहले आराम से। देखो ये इसकी रबड़ उतर जाएगी ऐसे। तो गाइस में पेंच लगे हुए हैं यहाँ पे, ये आपको पेंच खोल लेना है। तो गाइस इसमें प्रॉब्लम जो है इसके जैक में है, तो हम इसका जैक निकालेंगे बाहर। गाइस इसमें जो है यहाँ पे पेंच लगे हुए हैं, तो हम इसके ये पेंच खोल लेते हैं। देखो 4 पेंच यहाँ पे भी लगे हुए हैं। गाइस मैंने पेंच खोल लिया इसके। अब देखो ये आराम से जो जैक वाला जो उसका कनेक्टर है बाहर निकल जाएगा। और मैं इसको यहाँ से देखो ये इसमें ये लगा हुआ है, इसका पट्टा ही निकाल लेंगे आराम से। इसको खींचोगे तो खींचेगा बाहर। और ये एक जैक लगा हुआ है गाइस इसका ये वाला, तो देखो ये आपको आराम से खींच लेना है गाइस, ठीक है। तो हमारा जो काम होना है वो इसी में होना है। तो गाइस देखो इसका जो जैक था ये अंदर से फट चुका है बिल्कुल, ठीक है। और इसके पिन भी पूरे फट चुके हैं देखो अंदर से ना गाइस ये इसी के साथ में, क्योंकि इसमें जोर बहुत ज़्यादा लगाया किसी ने, जिसकी वजह से इसको फाट दिया बिल्कुल। तो हम देखते हैं हमारे पास में ये वाला जैक है कि नहीं। देखो चार्जिंग पोर्ट जो है गाइस देख लेते हैं। तो गाइस ये हमारे पास में जैक है, तो मैं इसमें थोड़ा पेस्ट लगा लेता हूँ। तो गाइस मैं इसको गर्म कर लेता हूँ अच्छे से, ये आराम से निकल जाए। तो गाइस देखो जैक आराम से बाहर निकल चुका है, ये देखो। तो गाइस इसमें जो है ये जैक है, तो इसमें जैक में वोल्टेज मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन सी पिन में कौन सी में प्लस है कौन सी में माइनस है। देखो गाइस इसमें 6 पिन होती है अंदर इस वाले जैक में। तो गाइस इधर वाली जो सबसे पहली पिन है ये वाली, ये तो आपकी ग्राउंड होगी, ठीक है गाइस। और इधर से फिर मैं आपको मीटर में दिखा भी देता हूँ, शायद आपको दिख भी जाए। तो जो इधर से जो है पहले वाली पिन पे तो कुछ नहीं है, दूसरे वाली पिन पे जो है प्लस वोल्टेज आएंगे गाइस। देखो ये 5 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है गाइस। तो आपको ये वाली पिन जो है इसी से जैक से ग्राउंड कर देनी है, और ये वाली पिन जो है आपको यहाँ से इस वाले इस पर यहाँ पे कनेक्ट कर देनी है। तो गाइस मैं वायर लगा लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस एक बार मैं स्पीकर में लगा के चेक कर लेता हूँ। ये वाला जैक आपको इसमें कनेक्ट कर लेना स्पीकर में, और ये कनेक्टर में ये वाला जगह में इसमें कनेक्ट करेंगे। देखो गाइस इसमें जो है लाइट आ चुकी है बीच में, देखो ये चार्जिंग वाली लाइट जल चुकी है इसमें, ये गाइस देखो आपको दिख रही होगी। तो मैं उसको आपको निकाल के भी दिखाता हूँ। देखो अभी लाइट जल रही थी, अभी देखो बंद हो गई, ठीक है गाइस। मैं दोबारा से जैक लगाऊंगा, देखो पिन लगा दी इसमें चार्जिंग वाली, तो ये चालू हो गया। तो गाइस अगर आपका भी जैक में प्रॉब्लम हो, आपका जैक ख़राब हो चुका हो, तो आपके पास में अगर दूसरे टाइप का भी जैक होगा, देखो उसमें बहुत सारी पिन वाला जैक था ये, और ये वाला जो है 6 पिन वाला है, तो आप उसको आराम से वायर की मदद से आप उसको लगा सकते हो, ठीक है गाइस। तो मैं अब इसको बंद करता हूँ। देखो मैं आपको दोबारा से फिर वायर दिखा देता हूँ। देखो गाइस ये वाली वायर गाइस इसमें दूसरी पिन है, दूसरे नंबर की पिन आपको यहाँ पे ग्राउंड कर देनी है, और ये पहले वाली इधर की पिन है, ये आपको जैक से ग्राउंड कर देनी है, ठीक है गाइस। तो चार्जिंग होने लगेगा, तो मैं इसको भी बंद करता हूँ। तो गाइस मैं जो हूँ उसको इसमें लगा देता हूँ इसका। ये एक पट्टा और भी था ये वाला, देखो FFC बेल्ट है इसकी, तो मैं इसको भी लगा देता हूँ। तो गाइस ये जो है ये वाला जो पट्टा है गाइस, ये USB के लिए, और जी आपका ऑक्स वाला, और आपका ये जो हो गया आप एक स्विच है इसमें रीसेट करने के लिए। तो गाइस इसके लिए लगा हुआ है पट्टा इसमें, तो मैं इसको वापस बंद करता हूँ। तो गाइस आपको क्या करना है, इसमें खांचे बने हुए हैं, आपको इसमें फंसा लेना है खांचों में इसके,
तो आराम से देखो आ जाएगा। फिर ये देखो आराम से लग चुका है। ठीक है गाइस, तो इसमें पेंच लगे हुए हैं, मैं इसके पेंच लगा देता हूँ जल्दी जल्दी से। तो गाइस इसके पेंच मैंने लगा दिए हैं, तो मैं इसको तो बंद करता हूँ अब, क्योंकि इसका कोई काम नहीं रहा। बॉक्स में बंद कर देता हूँ। ठीक है गाइस, देखो बॉक्स मैंने बंद कर दिया है। और इसको जो है आपको आराम से, जो इसका कीबोर्ड है, ये आराम से आपको इसमें लगा लेना है और ऊपर से इसके नट लगा देने का जी। तो गाइस मैं इसके नट लगा रहा हूँ। तो गाइस मैंने इसके नट लगा लिया। तो गाइस आपको क्या करना है, ये वाला कवर देखो, ये तो चाहे आपको पहले लगा लेना है, तो ये वाला कवर जो है आपको बाद में लगाना है गाइस। ठीक है, ये वाला इधर वाला, क्योंकि पहले आपको ये फंसाना पड़ेगा इसमें। ये फंसेगा देखो गाइस इसमें। ठीक है गाइस, देखो ये फंस चुका है। तो मैं इसका ये वाला फंसा लेता हूँ, इधर साइड वाला। तो गाइस आपको कुछ नहीं करना, देखो ऐसे आराम से फंस जाएगा, जैसे मैंने फंसा लिया। तो पहले आपको ये वाले इसके साइड वाले 4 पेंच होते हैं, 4 पेंच लगा लेना है गाइस। आपको क्या करना है गाइस, इसमें जो खांचे बने हुए हैं और इसमें भी साइड में खांचे बने हुए हैं, देखो आपको आराम से ऐसे बिठा लेना है। देखो 3 तरफ इसमें खांचे बने हुए हैं, ये आपको ऐसे बिठा लेना है। तीनों तरफ से इसमें खांचे जो है वो आ जाएंगे। और आपको जो है इसका फिर ऊपर वाला रिंग ये वाला बिठा लेना है। आपको उसको प्रेस करोगे तो नीचे दब जाएगा। ठीक है गाइस, तो इसी तरह जो है फिर आपको दूसरा वाला भी लगा लेना है। देखो इसमें 3 तरफ खांचे बने हुए हैं, तो आपको ऐसे लगाना है, बीच वाला बीच में आना है। तो गाइस ये मैंने बिठा दिया, आपको फिर ये जो इसका रिंग लगा देना है। ठीक है गाइस, रिंग बैठ चुका है। अब आपको गाइस साइड से ये बिठा लेना है। सबसे पहले आपको देखो इसमें ये कट बना हुआ है इधर का, जैक जिधर लगा हुआ है इसका। पहले आपको इसको ऐसे फंसा लेना है इसमें। ये गाइस ये जो है ये इस वाले से दब जाएगा आराम से। बस फेंक दे दो। तो गाइस पहले जो आपको इधर से बिठा लेना है एक साइड से। अब इसको बिठाओगे तो आराम से बैठ जाएगा, इसमें लॉक होते हैं, लॉक से बैठ जाएगा ही। तो अब आपको दूसरा वाला बिठा लेना है इसी तरह आराम से। तो गाइस पहले जो है आपको इसको बिठा लेना है इसमें आराम से।
तो गाइस आपको क्या करना है इसको बंद करने के लिए, देखो ये से रिंग लगा लेना है। पहले एक साइड से आपको इसी तरह फंसाना है, इधर की साइड से इसे, और इसमें जोड़ लगाओ गाइस तो अंदर की साइड ऐसे आ जाएगा फिर, ठीक है गाइस। नहीं तो आप इसमें बिठाओगे तो बैठने का नहीं बिल्कुल भी। अगर इधर की साइड से आप पहले इधर की साइड से बिठाओगे तो बिल्कुल नहीं बैठेगा ये। तो गाइस देखो बंद हो चुका है बिल्कुल, ठीक है गाइस। तो बाकी हम इसको एक बार ऑन करते हैं गाइस। देखो लाइट इसमें जल चुकी है, कनेक्ट करना। तो गाइस देखो इसमें नीली लाइट जल रही है। और मैं आपको चार्जिंग भी लगा के चेक करा देता हूँ उसमें एक बार। देखो गाइस जो है वाइट लाइट जो है ये चार्जिंग की जल रही है, देखो इस चार्जिंग की लाइट है गाइस। तो ये चालू हो चुका है गाइस, ठीक है गाइस। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। लॉन्ग ड्राइव, बारिश और